हेलो गुड इवनिंग गाइस। बहुत दिन हो गए कोई व्लॉग नहीं बनाया, तो मैंने आज साइकिल पे निकला था। जा रहा हूँ वरुण भैया के पास साइकिल शॉप पे वैशाली नगर। तो सोचा कि भाई नई साइकिल अपग्रेड करनी है, सोचा कि भाई साइकिल भी देख लेंगे और व्लॉग भी बना लेंगे, राइड भी हो जाएगी साथ में। मैंने कहा चलो। तो अभी बस हम रास्ते में ही हैं। मैं भी हूँ सोडाला चौराहे पे, सोडाला थाना पे हूँ मैं। और हाँ जी गाइस, हेलो अगेन। सॉरी यार, वो थोड़ा ट्रैफिक आ गया था तो वीडियो काटनी पड़ी, रेड लाइट वगैरह हो गई थी, तो इसलिए वीडियो काट करके मेरे को थोड़ा ध्यान से चला लेते हैं। तो अभी मैं कह रहा था कि मैं जा रहा हूँ वैशाली नगर पे। वरुण भैया हैं हमारे साइकिल वाइकिल वाले, तो उनके पास जा रहा हूँ। उनकी शॉप का नाम है साइकिल वाइकिल। अच्छी शॉप है, काफ़ी सारे अच्छे ब्रांड हैं उनके पास। मरीडा हो गया, पॉलीगॉन हो गया, वेलॉस हो गया, फायरफॉक्स वगैरह हो गया, काफ़ी सारे ब्रांड हैं उनके पास। तो आई एम थिंकिंग टू अपग्रेड दी बाइक। देखते हैं कोई अच्छी बाइक लग गई तो कैसा रेट है, क्या उसके स्पेक्स हैं। लेट्स सी, कोई अच्छा पसंद आती है तो बात करते हैं फिर वरुण भैया से। शाम का टाइम हो गया है, कोई 6 बज गए होंगे शाम को। हल्की हल्की अभी ठंड शुरू हो गई है, मतलब हल्की नहीं, ठंड बहुत तेज़ हो गई है, लेकिन अभी हाँ थोड़ी कम ठंड है। रात को बहुत ज़बरदस्त टेम्परेचर हो जाता है गाइस, 8 डिग्री, 10 डिग्री, 9 डिग्री, हालत ख़राब है। मैं तो कह रहा हूँ मनाली छोड़ो, यहीं पर आ जाओ सारे। यहाँ पे आपको मैगी वगैरह भी मिल जाएगी, पहाड़ यहाँ पर भी है, नारगढ़ चलेंगे डेली। और कम से कम यहाँ पे उतना ट्रैफिक तो नहीं मनाली जितना, मनाली भर रखा है वैसा अभी लोगों ने। मैं सबको ये बोलता हूँ कि आ जाओ भाई, इधर ही आ जाओ। चलो मिलते हैं कि हमारे नरेंद्र भाई से हेलो। चलो हाँ कह रहे कई दिनों बाद फिर से साथ। मैंने कहा हाँ यार, हफ्ता भर हो गया करीबन साथ में साइकिल चलाए, हफ्ता भर हो गया साथ में साइकिल चलाए। हाँ मज़ा, लेकिन बढ़िया टूर था बहुत तुम्हारे को, गोवा वाला बहुत बढ़िया टूर था, मज़ा आ गया। आज हम फिर वापस से थम्स अप पिएंगे। चलो गाइस, मैं शॉप पे पहुंचता हूं तो सबको बताता हूं, फिर शॉप का एक व्लॉग बनाते हैं अच्छा सा, बताता हूं। बाय गाइस, टेक केयर। हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग अगेन। तो हम लोग आ गए हैं साइकिल वाइकिल स्टोर पे। ये साइकिल वाइकिल का स्टोर है, ये है अपना वैशाली नगर में। और ये देखिए यहाँ पे ऊपर साइकिल सर्विस का है, रिपेयरिंग का है। ये हमारी साइकिल खड़ी है, ये हमारी साइकिल है। तो अभी हम नीचे जा रहे हैं। ये पूरा स्टोर का मैं आपको दिखाता हूँ एक बार। देखिए, सबसे पहले तो देख करके एक इम्प्रेशन आता है कि भाई अपने इंडिया का, भारत का झंडा लगा हुआ है। देखिए, सबसे एक अलग ही वाइब आ जाता है देखते ही। ये देखिए, एक यहाँ पे साइकिल का चल रहा है पूरा, फिर ये साइकिल यहाँ पे लगी हुई है, पीछे उधर साइकिल है, ये अपने नरेंद्र भाई बैठे हैं। फिर यहाँ पे ये देखिए, यहाँ पे साइकिल्स लगी हुई हैं, थोड़ी साइकिल्स यहाँ पर हैं। अच्छा, ये ऊपर देखो तो वन को ऊपर दिख रही है बच्चों की साइकिल के हिसाब से, या बच्चों की ये टॉय साइकिल वगैरह। देखिए बच्चों की साइकिल थोड़ा, ये नीचे मैं आपको नीचे भी दिखाता हूँ ज़रा। ये देखिए नीचे भी साइकिल्स हैं, काफ़ी सारी साइकिल हैं। ये बच्चों की साइकिल थोड़ा, भाई जो अपने 7-8 साल के, 10 साल के, 12 साल के बच्चे जो अपनी नॉर्मल साइकिल चलाते हैं वो हैं। इनमें गियर साइकिल, नॉन गियर, सब तरह की साइकिल्स मिलती है इनमें। ये अपना आ गया। फिर नीचे फायरफॉक्स का ब्रांड है, इम्पेल का ब्रांड है, काफ़ी सारे ब्रांड है। ये फायरफॉक्स की, जैसे ये देखो, ये फायरफॉक्स की हाइब्रिड साइकिल है। आप देख पा रहे होंगे इसका जो व्हील है काफ़ी ज़्यादा पतला आता है। तो ये हाइब्रिड साइकिल होती है, ये फायरफॉक्स की हाइब्रिड साइकिल है। ये 2 साइकिल बाहर निकली हुई है। और ये जो है, ये एमटीबी साइकिल है। ये एमटीबी साइकिल होती है। देखो, इसका जो व्हील है थोड़ा ब्रॉड है, इसको बोलते हैं अपन एमटीबी, माउंटेन बाइक्स।
वो जो होती है पतली साइकिल वाली, पतले टायर वाली, वो है हाइब्रिड। ये फायरफॉक्स का ब्रांड है। फिर ये इम्पेल है। ये वेलोस की साइकिल नरेंद्र भाई चलाते हैं। और ये देखिए वेलोस, मैं आपको दिखाता हूँ। ये वेलोस की MTB है। काफ़ी अच्छी ब्रांड है, काफ़ी अच्छी चल रही है। नरेंद्र भाई ने चलाई है, मैंने नहीं चलाई। तो नरेंद्र भाई बताते हैं कि फ़र्स्ट हैंड एक्सपीरियंस है उनका तो, एंड ही इज़ वेरी सेटिस्फाइड विद वेलोस ब्रांड। अच्छा ब्रांड है, अच्छा साइकिल अच्छा है। ये मैरिडा है, मैरिडा भी रखते हैं अपने भैया। ये हीरो की SPX की रोड बाइक्स। ये देखिए इनका टायर और पतला है। देखिए इनके जो हैंडल हैं वो ड्रॉप हैंडल बार होते हैं। तो ये मेनली रोड बाइक्स होती हैं ये, और स्मूथ हाईवे पे, स्मूथ प्लेन रोड पे चलाने के लिए बहुत अच्छा है। ये हमारे वरुण भैया से हाय। ही इज़ द ओनर ऑफ दिस शॉप। जो ये दिस इज़ द बाइक। ये बाइक है जो हमको पसंद आ रही है, मैरिडा की बिग 720 वर्जन है इसका। ये देखिए, तो मैं आपको दिखाता हूँ, थोड़ा इसका टूर देता हूँ हल्का सा आपको। तो इसके कंपोनेंट्स बहुत अच्छे हैं। इसका 400 mm का फोर्क है इसका। फिर यहाँ पे शिमानो, पीछे शिमानो असेरा है। मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए, ये पीछे असेरा है इसमें, आगे इसमें टॉर्नी है। 3/8 का कॉम्पोजिशन है इसका, वो है कॉन्फ़िगरेशन है। ये है, ये एक मेरे कंसिडरेशन में ये बाइक है मैरिडा। मैरिडा इज़ अ वेरी डिसेंट, वेरी गुड ब्रांड। ये ऊपर देखें तो बच्चों की, ये बच्चों की साइकिल्स वगैरह हैं। तो ये वाली एक बाइक बता रहा था मैं आपको, मैरिडा, ये मेरी कंसिडरेशन में है। एक वहाँ पे पॉलीगॉन एक्सटाडा है, मैं अभी आपको वो भी दिखाता हूँ। चले, पॉलीगॉन एक्सटाडा भी दिखाता हूँ। लेट मी शो यू दैट बाइक। ऐसे वो भी बहुत अच्छी बाइक है। ये रहा, हाँ, एक्सटाडा 5। ये देखिए, आप देख पा रहे होंगे एक्सटाडा। दिस इज़ फॉर पॉलीगॉन। ये पॉलीगॉन का है एक्सटाडा। थोड़ा लगा हुआ है कि देखिए, ऐसा मैं आपको दिखा देता हूँ। तो ये जो पॉलीगॉन की एक्सटाडा है, ये आती है अपने 2x10 में डियोरे। तो अगर इसका देखोगे, आगे जो है इसमें सिर्फ 2 हैं और पीछे 10 है। तो 2x10 का इसका कॉन्फ़िगरेशन है। अच्छा बाइक है ये। प्रॉपर माउंटेन बाइकिंग, मतलब जो हिली अप हिल डाउन हिल करते हैं माउंटेन के हिसाब से, उनके लिए ज़्यादा अच्छा है। अगर अपन मेन हाईवे पे चलाते हैं तो मेन हाईवे के हिसाब से इसका जो स्पीड आता है वो थोड़ा कम आता है इन कंपैरिजन टू 3, क्योंकि जो स्पोक्स हैं वो छोटा रहता है। इसकी जो चेन आता है, आगे वाला चक्का रहता है, वो थोड़ा छोटा रहता है। चलिए, आज के लिए यही था। अभी मैरिडा का हम कम देख रहे हैं। मैं अपग्रेड करने की सोच रहा था, जैसे आपको बता रहा हूँ। तो आई एम थिंकिंग अबाउट दिस बाइक। लेट्स सी आगे, मैं आपको बताता हूँ आगे कौन सी बाइक क्या पसंद आती है। अभी जायंट की और एक ट्रैक की और है, और एक स्कॉट की आती है 740, वो भी कंसिडरेशन में है। आई विल कीप यू पोस्टेड गाइज। थैंक यू, बाय बाय। ये एक और साइकिल है मेरिडा की, लेकिन उसमें असेरा था, इसमें है एल्टस। पीछे की तरफ ऑल्टस है, उसमें जो वायरिंग थी वो अंदर की तरफ है। देखो यहाँ से आपको दिखेगी, इसमें जो वायरिंग है, ये जो वायरिंग आ रही है ये अंदर की तरफ आ रही है। इसमें जो वायरिंग आ रही है वो बाहर की तरफ ही है। देखो बाहर वायरिंग। तो ये थोड़ी सस्ती है, 6-7 हज़ार रुपये डाउन है। ये पड़ती है अपने को कोई 47-48 की। तो आई कैन कंसीडर दिस एज वेल। 3/8 का कॉम्पोजिशन वो है, कॉन्फ़िगरेशन इसका। ये देखिए, पीछे ऑल्टस है इसमें, और आगे टॉर्नी है। ये देखो, तो ये मैं बता रहा था आपको, इसमें 3/8 का कॉन्फ़िगरेशन है। आगे इसमें टॉर्नी लगा हुआ है, ये देखिए। पीछे इसमें एल्टस है। कलर इसका अच्छा कलर है, रेड कलर है, ब्राइट। मैरिडा का ब्रांड है। देखो, नो डाउट ब्रांड तो अच्छा ही है, लेकिन जो मुझे पसंद आ रही थी वो ये पसंद आ रही थी। अब इसमें मुझे इशू क्या आ रहा है कि इसका जो साइज़ अवेलेबल है, वो है L साइज़। इसका जो साइज़ अवेलेबल है वो है M साइज़, और मुझे ये वाला साइज़ सेट बैठता है मेरे अकॉर्डिंगली।
तो थोड़ा साइज़ का इशू आ रहा है, वरना मैं वो डन कर देता उसको वहाँ पे। देखते हैं। इसका सस्पेंशन इसका वो नहीं है, लॉकआउट लॉक इन लॉकआउट वाला नहीं है। इसमें लॉकआउट लॉक इन है, इसमें लॉकआउट लॉक इन नहीं है। ओके, ये भी है मरीडा। कंपोनेंट सारे शिमानो के हैं, शिफ्टर वगैरह सब शिमानो है। देखो देखो, 3 स्पीड आगे, और यहाँ पे देखो तो यहाँ पे 8 स्पीड। ये साइकिल तो बहुत बढ़िया, नो डाउट। लेट्स सी, आगे से एक लुक देख लेते हैं इसका। आगे से दिखाता हूँ इसमें आपको साइकिल। ये साइकिल है। ठीक है गाइस, आई विल कीप यू पोस्टेड। आगे बताता हूँ क्या पसंद आ रहा है, क्या साइकिल पिक कर रहा हूँ मैं, है ना। बाय बाय, थैंक यू।